आप सभी लोगों का लर्न टाइपिंग पर स्वागत है। तो जो लोग भी बीएसएफ एससीएम, सीआरपीएफ एससीएम और दिल्ली पुलिस एससीएम की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए 40 प्लस टाइपिंग टेस्ट की पीडीएफ आ चुकी है। इसके पहले भी 40 प्लस टेस्ट की पीडीएफ का पार्ट 1 रिलीज कर दिया गया था। अभी उसका सेकेंड पार्ट रिलीज कर दिया गया है और टेलीग्राम चैनल पे डाल दिया गया है। तो जो लोग भी इन एग्ज़ाम्स की तैयारी कर रहे हैं वो जाके पीडीएफ डाउनलोड कर लें और प्रैक्टिस शुरू कर दें। उसके बाद आपको प्रैक्टिस कैसे करनी है आइए इस पर बात करते हैं। तो क्योंकि आपका एग्ज़ाम जो है वो उसके लिए प्रिंटर मैटर दिया जाएगा, तो सबसे पहले आप जो है टेस्ट को प्रिंट ले लीजिए और 10 मिनट का होगा। तो इसमें हमने मार्क किया, देखिए 35 वर्ड पर मिनट, 40, 45, 50 ऐसे कलर्ड मार्क किया है। तो 10 मिनट में अगर आप लाइट ब्लू तक जाते हैं तो 35, रेड तक पहुंच जाते हैं तो 40 वर्ड पर मिनट, ऐसे हमने सिंबल बना के दे दिया है ताकि आप प्रैक्टिस करते करते इसमें जैसे लाइट ब्लू पे आए तो मतलब यहाँ तक आपने 35 वर्ड कर लिया। ऐसे ही नीचे देखिए इसमें भी 35 तक कंप्लीट है। ऐसे आप जो है पूरा टेस्ट जो है प्रैक्टिस कर सकते हैं। लेकिन हाँ, इसमें देखिए जैसे रेड आ गया लाइट ब्लू के बाद तो यहाँ पे आपकी स्पीड 40 हो गई। तो ऐसे टाइप करके आप अपनी स्पीड निकाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आपके मन में ये भी होगा सर कि कोई पैसेज जो है स्टार्टिंग से है, कुछ छोड़ के स्पेस है, तो कहाँ टैब देना है, कहाँ इंटर देना है, इसके लिए बता दीजिए। इसके अलावा हम अगर स्पीड के साथ एक्यूरेसी जानना चाहें तो एक्यूरेसी कैसे निकालेंगे, इसी पे बात करते हैं। तो टैब का यूज़ तब किया जाता है जब पैसेज के पहले थोड़ा सा स्पेस हो। अब इस पैसेज में आप देखेंगे तो इन इंडिया के पहले कोई भी स्पेस नहीं है। इसका मतलब है कि हम स्टार्टिंग से शुरू कर देंगे बिना कुछ प्रेस किए। अब ये पैसेज देखिए, इसमें क्या है, पहला पैसेज फ्यूचर पे ख़त्म हो रहा है, फिर आगे जो है फिर शुरुआत हो रही है नेक्स्ट लाइन की। इसमें भी फर्दर मोर के पहले कुछ नहीं है, तो फ्यूचर के बाद इंटर प्रेस करेंगे फिर चालू कर देंगे। अब ये वाला पैसेज देखिए, इसमें दा के पहले स्पेस है, अब 4-5 स्पेस के बराबर है, इससे थोड़ा कम ज़्यादा है, तब भी केवल हम एक बार टैब प्रेस करेंगे, मैनुअली कुछ भी स्पेस नहीं क्रिएट करेंगे। तो एक बार टैब क्रिएट किए, टैब प्रेस किए, फिर आगे बढ़ गए। अब यहाँ पे कन्फिस्केटेड पे ख़त्म है तो यहाँ पे इंटर प्रेस करके लाइन चेंज किया, फिर स्पेस है तो हमने टैब प्रेस किया, फिर नाव से प्रैक्टिस टाइपिंग करना चालू कर दिए। अब स्पीड तो आपकी पता चल जाएगी, लेकिन स्पीड, क्योंकि स्पीड के लिए हमने मार्क दे रखा है कि 35, 40, 45 ऐसे करके हमने वो बोल्ड कर रखा है कि आप लाइट ब्लू तक गए 35, रेड तक गए 40, ग्रीन तक गए 45, ब्लैक तक गए 50। तो ऐसे तो आपकी स्पीड पता चल जाएगी। और हाँ, एक लाइन में अगर आप टाइप करते हैं तो एक लाइन में लगभग 1 से 1.25 वर्ड पर मिनट अपनी स्पीड मान के चलिए कि अगर एक लाइन आपने टाइप कर दी है तो 1 से 1.25 वर्ड पर मिनट आपकी स्पीड बढ़ गई है। अब इसके अलावा ये देखेंगे कि एक्यूरेसी कैसे फाइंड करें। मैनुअली तो आप मैनुअली चेक करने जाएंगे तो आपको बहुत टाइम लग जाएगा। इसके लिए हम क्या करेंगे, एक्यूरेसी चेक करने के लिए इसी पैसेज को कॉपी करके typingbaba.com में अपलोड कर देंगे। तो आइए देखते हैं कैसे करना है। तो typingbaba.com पे वेबसाइट पे हम आ जाएंगे। जब वेबसाइट पे आते हैं तो इसमें देखिए ये टाइपिंग टेस्ट नाम से है, इस पर क्लिक करेंगे। हाँ, इसके पहले हम क्या करते हैं, सबसे पहले अपने कंटेंट को कॉपी कर लेते हैं। तो आइए, ये जैसे टेस्ट 1 है तो इसको हमने क्या किया, पूरे धीरे धीरे करके ये आपने सेलेक्ट कर लिया। ये सेलेक्ट करने के बाद हमने क्या किया कि Ctrl+C से इसको कॉपी कर लिया। अब कंटेंट हमारा कॉपी हो गया है। अब टाइपिंग बाबा वेबसाइट में आए, यहाँ पे टाइपिंग टेस्ट है ना, इसमें देखिए इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट पे क्लिक किया, नीचे अपलोड टेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो इसमें देखिए हेडिंग और आपका टेस्ट, आप इसमें आपने क्या किया, कंटेंट को पेस्ट कर दिया और ऊपर कुछ हेडिंग डाल दिया। तो हमने टेस्ट जैसे डाल दिया है, एक हेडिंग डाल दी और
टेस्ट को, इसमें कंटेंट को पेस्ट कर दिया। बस इसके बाद आप क्या करेंगे, बैक आ जाएंगे। बैक आने के बाद इसमें आप ऊपर टाइम सेलेक्ट कर लेंगे। से आपको 10 मिनट का देना है तो 10 मिनट, और यहाँ डिफ़ॉल्ट के बगल में कस्टम पे क्लिक करेंगे। कस्टम में क्लिक करने के बाद आपका टेस्ट शो करने लगेगा। देखिए TEST लिखा है। हाईलाइट को ऑफ कर देंगे, डिसेबल, बैक स्पेस इनेबल रहने देंगे, और उसके बाद स्टार्ट इन एग्जाम मोड पे क्लिक करेंगे। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तुरंत आपका यहाँ पे टेस्ट शो करने लगेगा, और इसके बाद आप इस टेस्ट को देंगे। देखिए, अब कंटेंट को टाइप करते समय आपको ये ध्यान देना है कि जो सामने दिख रहा है ये कंटेंट आप टाइप नहीं करेंगे, क्योंकि आपको प्रिंटेड मैटर मिलेगा। तो सेम टेस्ट आप प्रिंटेड मैटर सामने रख लीजिए और उसे देखकर टाइप करिए, इसे देखकर टाइप मत करिए। और जब आप टाइप करते चले जाएंगे तो जैसे ही टाइम ओवर होगा वो अपने आप सबमिट हो जाएगा। और फिर जब रिज़ल्ट चेक करते हैं तो आप इसमें मेथड नंबर 1 को फॉलो करिए। इसमें जो 3 मेथड दी गई है उसमें मेथड 1 उसको आप फॉलो करिए। तो इस तरीके से आप typingbawa.com पर प्रैक्टिस कर सकते हैं। इसके अलावा आप MS वर्ड पे भी प्रैक्टिस कर सकते हैं, लेकिन उसमें क्या होता है कि कई ऐसे वर्ड होते हैं जो आप गलती करेंगे तो वो ऑटो करेक्ट कर देगा। तो उसमें आप ऑटो करेक्ट ऑफ करके फिर आप टाइप करेंगे तो गलतियां भी पता चल जाएंगी, जिससे आप बाद में काउंट कर सकते हैं। तो प्रैक्टिस करते रहिए। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद।